हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसा है? आई होप आप लोग अच्छा होता होगा। ये AEW का एग्जॉस्ट आपका 1 महीना पहले लगाया था, जाना का वेबसाइट से लाया था। इसका साउंड बहुत बढ़िया है। 450 हिमालयन के लिए परफेक्ट है। आप लोग भी इंटरेस्टेड होने से मंगा सकते हैं। साउंड तो अच्छा है, आप लोग आवाज़ अभी सुना। इसमें DP किला वाला है। आप लोग कभी भी सिलेंसर लेगा बोल रहे DP किला वाला लो। बिना DP किला वाला साउंड बहुत ज़्यादा होता है। उसमें क्या आता है, पुलिस लोग का नज़र में भी आता है, चालान कटेगा। इसका लिए हो सके तो DP किला लो। और अच्छा लगा है तो आप लोग लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।